Firstly, I am going to take up to you to the quadratic equation that you might have studied in class 10. And from there, we will develop the concepts that are required for JEE and learn some new concepts also that are related to quadratic equations. Okay? So basically, first let me explain what is a polynomial. It's an algebraic expression which is of the form containing terms of the form Cx power n. So basically, this is polynomial, and a0, a1, a2, etc. are called coefficients. We call them as coefficients, and the an coefficient, specifically of coefficient of x power n, is called a leading coefficient, and this must not be equal to zero to say that this polynomial is nth degree. This is what you have studied even for your 10th class also. You have studied this part in the form of zeros, relation between zeros and coefficient, etc., etc. Sum of the coefficients taken two at a time, etc. You have learned in class 10, I believe so. If at all Maharashtra board is not showing, of course. But anyhow, I'm going to revise all those things. Even if you might have studied also, because we need to provide the angle for JEE, we need to study it in a slightly different way. This is about the polynomial. In this polynomial, I would like you to answer my question at writing chart. What is the leading coefficient in this equation? Quickly write your answer. Because any class requires the interaction from both sides. Therefore, please write your answer quickly. Yeah, very good. I see some quick responses, and I am happy that you are all responding very good. And those who have responded can go to the next question and answer it. What is the leading coefficient in this? Leading coefficient in the next. Yeah, Om, Kirtha, Nidhi. Good. Isha. Well. Jameer. Right. See, that's where the focus needs to be there. See, leading coefficient is coefficient of highest degree. Degree highest hona chahiye. This term mein degree highest hai, uska coefficient लीडिंग कोएफिशिएंट माना जाता है. यहाँ पे x स्क्वायर है और ऊपर यह x क्यूब भी है. सो दिस इज हाईएस्ट डिग्री टर्म. देयरफॉर इसका कोएफिशिएंट जो लीडिंग कोएफिशिएंट इसका है 1. सो दिस इज द रिक्वायर्ड. तो पहले जो लिखा जाता है वो लीडिंग कोएफिशिएंट नहीं है. ओके, सो मेक श्योर दैट यू अंडरस्टैंड दैट क्लियरली. लीडिंग कोएफिशिएंट इज नॉट 3 इन द सेकंड पॉलीनोमियल, इट इज 1. Hope you have followed it. Okay. All right. Going forward, real polynomial. You might not have come across this kind of thing, real polynomial, in class 10. But real polynomial is when the coefficients are real, we call that as real polynomial. When the coefficients are complex, which are not real, we call it as complex polynomial. Okay. So real polynomial is coefficients are real. Complex polynomial is coefficients are complex. And the degree of the polynomial is when you write that highest degree, highest power on x, that will decide what is called the degree of the polynomial. Okay. Then, what is polynomial equation? Your polynomial is equal to zero. Your polynomial is equal to zero. This is polynomial equation. Here we will write it as a polynomial. Then comes the question, where in class 10, you might have used zeros. Zeros are for polynomials, and we are going to call them as roots for polynomial equations. Make a note of this. So this is the third degree polynomial, and values of x satisfy the given equation. Satisfying means left hand side and right hand side value must be same. That is what we call satisfying. So the values of the variable x will satisfy equation both sides. That means
Anyhow, in a polynomial equation, right hand side is zero. Right hand side is zero. So therefore, whatever the value of x make the left hand side also zero is called the root of the polynomial. So coming to quadratic equation, I'm sure you know what is called factorization method. Okay. And I'm sure you might not be knowing the method that I am going to teach, which is strictly for JEE and NEET or any competitive examination. I'm sure you are in practice of writing every step for the polynomial, for the factorization method. I am not going to deal with that. I'm going to give you a quick solution after showing you how you actually solve tx square minus 10x minus 8 is equal to 0. If at all I am looking for factorization of this, how do you factorize this? I'll write first the general step. You will calculate 3 into minus 8, which is negative 24, and then you will factorize this in such a way that you will get the sum of the numbers you are factorizing is equal to minus 10. That means I am coming straight away here, minus 12 and 2. These are the two numbers which will make product is equal to minus 24 and the sum is equal to minus 10. So what you will write? You will write 3x square minus 12x plus 2x minus 8 is equal to 0. Don't think that I am teaching you what you already know. Unless I make sure that what you know already, I cannot have something exciting for you. So this is x plus 2 into x minus 4, therefore gives me the roots 4 and minus 2 by 3. This is what I have got. But you are writing this much. Right, CBSE or your state board, they demand this much and you have to write everything there. We respect the system what your examination is. But when you are preparing for a competitive examination, you must not spend this much of time. Right? Therefore, I'm going to give you this. So, in the whole of this, what are two critical steps? Very, very critical steps are deciding this minus 12 and 2. Right? After that, all these are formal steps. So if you just check this minus 2 and minus 12 and 2, then divide by this leading coefficient with a negative. Right? When you divide by that, you are getting 4 and minus 2 by 3. These are nothing but the roots. Right? So all this is not necessary when you need to do things very quickly. Hope you have understood. Anyhow, you know this much. Aap itna to jante hain ki yahan kaisa aana hai. Minus 12 and 2 kaisa aaya hai, ye to aap jante hain kyunki factorization method mein aapko padhaya jata hai. Right? But uska roots likhna kaise? Roots jaldi likhna kaise? इतना सारे स्टेप्स लिखने के बाद रूट्स लिखेंगे या सीधा सीधा हम रूट्स पे आ जाएंगे? राइट? तो इतना सारा जहां लिखना है वहां तो लिखना जरूरी है. राइट? वो हमारा बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है कि सब स्टेप्स लिखना है वहां लिखेंगे. यहाँ हमको रूट्स से मतलब होता है या इस रूट्स को दूसरे जगह यूज करते हैं, इसलिए हम इतना टाइम लिखना डेफिनेटली नॉट पॉसिबल और नॉट एडवाइजेबल. इसीलिए हम ऐसे क्विक मेथड्स लेना चाहिए. तो कंफर्म करिए सारे लोगों को ये समझ में आया है. यू अंडरस्टैंड द मेथड व्हाट यू हैव टू डू. पहला जो माइनस 12 एंड 2 जो आता है उनका नेगेटिव लीडिंग कोएफिशिएंट से डिवाइड करना है. नेगेटिव लीडिंग कोएफिशिएंट से डिवाइड करने से जो वैल्यूज आते हैं वही रूट्स बन जाएंगे. उस रूट्स को कहीं दूसरी जगह पे यूज करना पड़ता है हमको. ऐसे छोटे छोटे प्रॉब्लम सिर्फ रूट्स फाइंड आउट करो करके नहीं आता है हमारे जेईई के एग्जाम्स में. राइट? सो इट इज नेसेसरी दैट बियॉन्ड इतना करने के लिए आपको ये वाला चीज जल्दी करने का जरूरत पड़ता है. राइट? ये जल्दी करने के लिए हम ऐसा तो फैक्टराइजेशन मेथड तो एक हमने ऐसा सीखा है. राइट? ये मेथड है वो जो मेकानिज्म पूरा था
ये जो मैकेनिज्म पूरा जो बुजुर्गों ने हमें समझा है वो समझ के हमें दिया है, ऐसे कुछ चीजें के लिए हम वो कैसे ये कह रहे आया तो सीधा आ रहा है ना, तो -3 मींस दे हैव अंडरस्टूड दैट ट्रिक एंड वो हमें समझाया है, हम दूसरों को हमारे बच्चों को समझाते आ रहे हैं, तो व्हेन यू डिवाइड बाय दैट लीडिंग कोएफिशिएंट यू गेट इट। ओके, हमेशा इट इज नॉट ऑलवेज -3 बट इट इज नेगेटिव लीडिंग कोएफिशिएंट, नेगेटिव लीडिंग कोएफिशिएंट, ये बात याद रख लेना है। तो मैं सोचता हूं कि आप लोग कितने लोग जल्दी से जल्दी करके ये मुझे आंसर दिखाएंगे, फटाफट अभी जो आपने सीखा है उसको यूज करके कोई भी आता है क्या मैं देखूंगा, राइट? आई एम गिविंग ए प्रॉब्लम, बी रेडी। ओके, इसका रूट्स फटाफट करना है जो अभी आपने सीखा है। मैं देखता हूं जितना जल्दी कर लेंगे, अभी आंसर नहीं आया किसी का, अभी किसी का आंसर नहीं आया है, आई एम स्टिल वेटिंग। आप अपना जवाब लिखिए, गलती हो जाएगा ये मत सोचिए, तुम्हारा जवाब जो जैसा ने समझा है इस कॉन्सेप्ट को, देखिए गलतियां होने के बाद ही कुछ करेक्शंस के साथ साथ आप अच्छे कर सकते हैं। ऋषभ आपका आंसर चेक करना है तो चेक कर लो, और मोना स्मिथ को भी चेक करना है तो चेक कर लो, सृजन जो जो आंसर लिख रहे हैं वो अपने आंसर को चेक करना है तो चेक कर लो, अगर बदलना है तो बदलो, नहीं तो तुम्हारा आंसर सही है तो देन यू कीप सेम आंसर। मैं फटाफट बताऊंगा, 5 × -12 तो है -60, यहाँ पे -11 आने के लिए मैं -15 और 4, -15 / -5, -4 / -5, ये जवाब है 3 और -4/5। काम जल्दी हो गया ना सबका, राइट? सो दैट्स हाउ वी आर गोइंग टू सॉल्व यूजिंग द फैक्टराइजेशन मेथड। ये तो फैक्टराइजेशन मेथड का ही है, बट लेकिन हम पूरा बोर्ड जैसा चाहता है उतना नहीं लिखते हैं, हमको चाहिए रूट्स, और शायद हम उस रूट्स को कई दूसरी जगह पे यूज करने का मौका या नेसेसिटी आएगा, इसीलिए हम ये वाला मेथड 10th क्लास में आपने सीखा है वो तो आपके पास है ही है, दिस इज न्यू मेथड फॉर यू। ओके, अच्छा, कंप्लीटिंग द स्क्वायर वाला मेथड, अगर मैं इसी प्रॉब्लम को कंप्लीट करना है 5x² - 11x - 12, ये कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड विल बी वेरी वेरी यूजफुल इन क्लास 12। वहां पे आपको इंटेग्रेशन करना होता है, वहां पे बहुत सारे मतलब इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रख लेना, ठीक है? तो शायद हम क्विकनेस के लिए ये वाला मेथड अभी यूज कर रहे हैं, इसका जल्दी जल्दी करेंगे, बट ये बहुत काम आता है जाकर इंटेग्रेशन में काम आता है, जो बहुत दूर है पढ़ने के लिए, बट बीच बीच में मैं इसको याद दिलाता रहता हूं, बिकॉज दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और इतना आसान हो जाता है काम करने में, बहुत मजा आता है। ठीक हो, जो कोई भी बुक में ये नहीं मिलता है, ये दोनों मतलब आपको बुक्स में नहीं मिलते हैं, ये वाला पक्का है, राइट? एंड ये कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड तो बिल्कुल ही नहीं मिलेगा आपको, पक्का, राइट? मैं बताता हूं अगर इसमें क्या करते हैं, कंप्लीटिंग द स्क्वायर के लिए आप लोग इसका डिवाइड करेंगे, यहां से माथा फोड़ी शुरू होता है, अब इसको हम x² - पे 2 लिखेंगे, 11/10 लिखेंगे, इंटू एक्स लिखेंगे, इज इक्वल टू 12/5 लिखेंगे, ये मतलब ऑलरेडी स्टार्टेड, मतलब दिमाग खराबी ऑलरेडी स्टार्ट हो गई है, देखो कितना लंबा पड़ता है। अनलेस आई डू दिस, मैं जल्दी जल्दी भी करता हूं, देखो मेरा टाइम लेना टाइम कम हो जाता है,
तो ये x माइनस 11 बाय 10 का होल स्क्वायर इज इक्वल टू, ये मतलब इतना फ्रैक्शंस को जोड़ना है, इज 121 डिवाइडेड बाय 100. सो यू कैन सी हाउ डिफिकल्ट इट इज टू डील विद दिस काइंड ऑफ मतलब नंबर्स. दिस लुक्स वेरी टीडियस. अग्री करते हैं ना? तो ध्यान से सुनो मैं क्या मेथड पढ़ा रहा हूं आपको. ध्यान से सुनो, यहाँ पे आगे मतलब एंड तक एक भी फ्रैक्शन नहीं मिलेगा इस मेथड में, समझो. तो ये मेथड क्या है, हमेशा जब यहाँ पे आड नंबर है, ये मैंने ही इन्वेंट किया है इस मेथड को, मैंने ही पकड़ा है इस मेथड को, कोई नहीं पढ़ाया है मुझे, राइट. तो यहाँ पे आड नंबर है, यहाँ पे भी आड नंबर है, तो इसका चार गुना मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई बाय ट्वेंटी करने से 100 एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये 220x हो जाएगा, माइनस 240 हो जाएगा. अब देखो उसके हिसाब से उसका तुलना में ये 10x तो हो गया, 10x का स्क्वायर माइनस 2 इंटू 10x का तो जरूरी है 20, अगर आ गए तो यहाँ पे 11 इज इक्वल टू 240. ये तो आसान है, 10x माइनस 11 का लिखना, ये 240, इस तरफ 121. कंफर्म यू हैव फॉलोड दी स्टेप्स. क्यों मल्टीप्लाई बाई 20 ये बाद में बताऊंगा, जो मैंने किया है समझ में आया नहीं आया प्लीज कंफर्म. चार्ट प्लीज यू कंफर्म यू हैव फॉलोड द स्टेप्स. ये मल्टीप्लाई बाई 20 वाला क्यों है ये बाद में बताऊंगा मैं. जो मैंने मल्टीप्लाई बाई 20 वाला मत छोड़ो उसको, राइट. मैंने 20 से मल्टीप्लाई किया है, 20 से मल्टीप्लाई करने से क्या आया है आपको समझ में आया क्या? बाकी का 100x स्क्वायर को मैं x का होल स्क्वायर लिखा, और 2ab का जरूरत होता है, a स्क्वायर माइनस 2ab या प्लस 2ab, और 2ab लाने के लिए 2 into 10x लिखा है, बाकी बचा नंबर को बाजू में लिखा है. तो शायद आप अब समझे होंगे, ठीक है. मैं इस बात को छोड़ने के लिए बोल रहा हूं कि ये मल्टीप्लाई बाय 20 बाद में मैं आपको समझाऊंगा, थोड़ी देर के बाद समझाऊंगा, राइट. बट इसमें क्या हो गया ना, एक भी आपको फ्रैक्शन नहीं मिल रहा है. देखो एक भी फ्रैक्शन की जरूरत नहीं है. ये क्या हो गया, प्लस आर माइनस 4, ये 361 कौन सा किसका स्क्वायर होता है, 361 किसका स्क्वायर होता है. तो आपको आ गया जो नंबर आपको यहाँ पे प्लस आर माइनस मिलेगा, और पूरा उधर लेकर सॉल्व कर दिया, हो जाएगा काम, राइट. तो ये लिख लो, ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इज इक्वल टू 0 को परफेक्ट स्क्वायर करने के लिए मल्टीप्लाई बोथ साइड्स बाय और ये इफ बी इज ऑड And A if B is even, बस वो काम अपना अपना कर देगा. ये वाला लिख लो आप, x square plus bx plus c is equal to 0 using completing square method के लिए आपको multiply by 4a if B is odd and multiply by A if B is even. Of course, 4a से भी multiply कर सकते हैं, B even भी हो. एक ही मेथड के लिए आप 4a से मल्टीप्लाई करो, हमेशा 4a से मल्टीप्लाई करो, अभी काम बन जाएगा आपका. हमेशा 4a से मल्टीप्लाई करने से भी काम बन जाएगा. सिर्फ वो 2ab वाला स्टेप वहां पे लाने के लिए इसको 2a वहां पे वो 4a हो या ये हो जो भी मल्टीप्लाई किया गया है, 4a से मल्टीप्लाई भी करो काम चल जाएगा. सब प्रॉब्लम में 4a से मल्टीप्लाई करो काम बन जाएगा. तो आगे आने का फ्रैक्शन को हटाने के लिए मेथड हमने इन्वेंट किया है, दिस इज गुड. यहां पर मतलब लास्ट में अंत में नंबर रूट्स लिखने तक कहां पे भी आपको फ्रैक्शन की
दिक्कत नहीं आएगी, उसमें हर एक स्टेप में फ्रैक्शन आता रहेगा और मतलब इट विल बी इरिटेटिंग टू गेट फ्रैक्शंस बिटवीन। ठीक है, हमने अभी कुछ 15-20 मिनट तक आपसे बात करता रहा, प्लीज कंफर्म यू आर एबल टू फॉलो मी। अगर नहीं है तो कुछ क्या चाहिए आप लोगों को, मतलब व्हाट हाउ यू वांट मी टू एक्सप्लेन, ये यू कैन राइट ऑन द चार्ट, whether you are following me, whether you are able to follow me or not, या मैं बहुत दूर भाग रहा हूं, या what is your reaction to whatever I have been speaking the past 20 minutes. I'll just wait for your comments. जितने जितने लोग सुन रहे हैं ना, जिनको जो लग रहा है, मैं ये कह रहा था 4a if b is odd, मतलब both sides multiply करने का, मैं ये लिख रहा था कि 4a से multiply करो दोनों तरफ, अगर b odd है, अगर b even है a से multiply करे तो भी चलता है, but you can make it as a rule कि कभी भी 4a से ही multiply करो, आपका काम बन जाएगा, right? slow जाने का है, राइट, मतलब मुझे टेस्ट मैच खेलने के लिए बोल रहे हैं आप, हम 2020 पे आ गए हैं, ठीक है, मैं टेस्ट मैच खेलने के लिए कोशिश करता हूं, ओके, ओके, आगे बढ़ते हैं, नेचर ऑफ रूट्स, आप एक मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं, शायद तुम लोग नहीं बताते हैं करके मेरा क्लेम है, आप मुझे गलत प्रूव करोगे तो आई विल बी वेरी हैप्पी। मैं दोबारा बोलता हूं, अभी मैं ये नेचर ऑफ रूट्स डिस्कस करने के बाद एक क्वेश्चन पूछने वाला हूं, अगर कोई आंसर, कोई भी आंसर सही नहीं देगा, ये मेरा क्लेम है, कोई भी आंसर सही देता है वो मुझे गलत प्रूव कर दिया है। मैं सोचता हूं सारे के सारे बच्चे जो यहां पे मेरा लेसन सुन रहे हैं वो मुझे गलत प्रूव करें, ठीक है, पहले ये जो हमने 10th में सीखा है इसको एक बार दोहराते हैं, राइट, तो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में ये क्वांटिटी जो है डी बी स्क्वायर माइनस 4ac जो क्वांटिटी है इसको हम क्या बोलते हैं, डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं, हम इसको डिस्क्रिमिनेंट बोलते हैं, क्यों, क्योंकि ये रूट्स के बारे में कुछ बताता है, क्या बताता है रूट्स के बारे में, रूट्स के बारे में अगर वो रियल और डिस्टिंक्ट हो बताता है, अगर ये वाला नंबर जो बी स्क्वायर माइनस 4ac ग्रेटर देन 0 है तो रूट्स जो आते हैं वो रियल होते हैं, डिस्टिंक्ट भी होते हैं, ये कहां से आया हमको, ये जो फॉर्मूला था ना क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, रूट्स का फार्मूला है ये वाला जो डिफाइन होता है रूट ऑफ ए पॉजिटिव नंबर ही, अभी तक आप अभी तक जो सीखा है रूट स्क्वायर रूट किसी पॉजिटिव नंबर का ही निकाल सकते हो, नेगेटिव नंबर का निकालना अभी तक ऑफिशियली आपको नहीं पढ़ाया गया है, नेगेटिव नंबर का रूट नहीं होता है करके आपको बोला गया है, बाद में जाकर हम कॉम्प्लेक्स नंबर की चैप्टर में जाएंगे वहां सीखेंगे कि नेगेटिव नंबर का भी रूट कैसा निकाला जाता है, ओके, तो अभी फिलहाल डिस्क्रिमिनेंट इज पॉजिटिव हो देन रूट्स आर रियल एंड डिस्टिंक्ट, और रियल एंड कोइंसिडेंट या इक्वल अगर डिस्क्रिमिनेंट इक्वल टू 0 है, कॉम्प्लेक्स या जो नॉन रियल रूट्स होते हैं अगर वो डिस्क्रिमिनेंट, मतलब ये वाला नंबर जो है ये नेगेटिव हो जाएगा तो ये नेगेटिव का रूट हमको फाइंड आउट करना नहीं आता है इस टाइम पे, इसीलिए हम बोलते हैं कि जो नंबर्स आते हैं वो नॉन रियल बोला जाता है, जिसका नाम कॉम्प्लेक्स भी दिया जाता है बाद में, अभी तो फिलहाल हम नॉन रियल ही बोलेंगे, और इक्वेशन हैज रेशनल रूट्स इफ डिस्क्रिमिनेंट इज परफेक्ट स्क्वायर,
परफेक्ट स्क्वायर क्या होता है, 8 परफेक्ट स्क्वायर है या नहीं, मैं इसको 2√2 का होल स्क्वायर लिखता हूं, परफेक्ट स्क्वायर है या नहीं, आप आंसर बोल सकते हैं 8 परफेक्ट स्क्वायर है या नहीं। नो वी आर नॉट स्टडिंग मोना स्मिथ बोरा, वी आर नॉट स्टडिंग क्लास 10, वी आर गोइंग बियॉन्ड। अभी जो आपने देखा है वो क्लास 10 में था ही नहीं, आगे जो भी अभी अभी जो पढ़ा रहे हैं नेचर ऑफ रूट्स, ठीक है। देखो और एक चीज है कि जूम कैंसल्स अवर क्लास आफ्टर 40 मिनट्स, इसीलिए सब लोगों को दूसरा लिंक मिल जाएगा इमीडिएटली आफ्टर द 40th मिनट। ओके चलो, ये एक तो हम जो परफेक्ट स्क्वायर के बारे में बात कर रहे हैं वो यहाँ पे रैशनल नंबर होना चाहिए, अभी हमको परफेक्ट स्क्वायर माना जाता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन के लैंग्वेज के लिए। ओके ऑलराइट, तो अब वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है तो रूट्स इरेशनल बन जाएंगे। ओके अभी मेरा क्वेश्चन ये है, मेरा रूट्स रैशनल नहीं होना है तो व्हाट शुड बी माय डिस्क्रिमिनेंट, हाउ शुड बी माय डिस्क्रिमिनेंट, रूट्स आर नॉट रैशनल तो डिस्क्रिमिनेंट कैसा रहना चाहिए, ये क्वेश्चन है। रूट्स अगर रैशनल नहीं होना है डिस्क्रिमिनेंट कैसा रहना चाहिए, and I wish the answer should come from Mona Smith. Okay. Okay. जैसा मैंने कहा था ना कि कोई भी आंसर सही नहीं देंगे, अभी तक मुझे गलत प्रूव नहीं किया है किसी ने, मुझे रूट्स रैशनल नहीं चाहिए, अभी तक किसी ने गलत प्रूव नहीं किया है मुझे, दिस इज व्हाट जनरली हैपेंस। कोई बोल रहा है नॉन परफेक्ट स्क्वायर, कोई बोल रहा है नेगेटिव, एक्चुअली कोई मतलब एक ही स्टूडेंट दोनों आंसर देना चाहिए, रैशनल होने के लिए परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए, उसका मतलब है पॉजिटिव भी होना है, रैशनल नहीं होने के लिए वो नेगेटिव भी हो सकता है या पॉजिटिव हो तो परफेक्ट स्क्वायर नहीं होना चाहिए, परफेक्ट स्क्वायर नहीं होना चाहिए और नेगेटिव होना चाहिए वाला जवाब कोई स्टूडेंट देता है वही सही है। वो पूरा का पूरा समझ में आने के बाद देने वाला आंसर है, दिस इज द स्टेज वी नीड टू लीड आवरसेल्व्स, ताकि हम क्वेश्चन को सही ढंग से समझ के, मतलब हमारे पास जो इंफॉर्मेशन है स्कूल क्या करता है, स्कूल का एग्जाम क्या करता है, तुम्हारे पास जो इंफॉर्मेशन है उसी को निकालने के लिए क्वेश्चन पूछा है, कॉम्पिटिशन में ऐसा नहीं पूछा जाता है, कॉम्पिटिशन में तुम कितना अच्छा हो वो देखने के लिए, और सबसे अच्छा हो या नहीं ये देखने के लिए क्वेश्चन आपको दिया जाता है। When you are given such type of question, you need to be very careful to understand what is that question. ये क्वेश्चन को समझना भी बहुत जरूरी होता है, मतलब ये पूछा गया होगा करके हम जवाब नहीं देंगे, दिस इज द रीजन। इतने तो ये पढ़े थे आप, इतने तो पढ़े थे ये वाला, बट क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है जिसको हम ये समझ के आंसर देना पड़ेगा, राइट। अभी आर गोइंग फर्दर, अभी हमको 1 मिनट का टाइम है। ओके चलो, एंड आई अप्रिशिएट जो दिया है वो आंसर सही, मतलब गलत नहीं था किसी ने जो आंसर दिया, बट वो तो नॉन परफेक्ट स्क्वायर आंसर वाला तो आम जवाब है, सब लोग वही देते हैं। डिपेंडिंग अपॉन दिस क्विक, the roots of the given equation are equal. Okay.
हम इस वासंती हम ये दूसरा लिंक आगे का लिंक भी शेयर करना पड़ता है बच्चों को, प्लीज बी रेडी। ठीक है, अभी हम दूसरा शेड्यूल करके भेज देते हैं। I am giving a question to all the students. Please go through that. If the roots of the equation are equal, तो इनमें से कौन सा आंसर सही होना चाहिए? जल्दी कीजिए फटाफट। क्वेश्चंस जो आएंगे वो थोड़ा सा बढ़ के मतलब I will not be able to do all that, but anyhow, I'll be sending it to Ms. Vasanti, and she will take care about sending the links to all the students. Yeah. If the roots of the given equation are equal, हमको क्या होना चाहिए? वो डिस्क्रिमिनेंट ग्रेटर देन आई मीन डिस्क्रिमिनेंट इक्वल टू जीरो होना चाहिए। डिस्क्रिमिनेंट क्या होता है? 2am का होल स्क्वायर दैट इज बी स्क्वायर माइनस 4ac। ये है तो 4a² m² माइनस 4a² माइनस बी स्क्वायर इंटू एम स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर शुड बी जीरो। ये 4 कट हो जाएगा और बाकी का a² m² माइनस a² m² माइनस b² m² माइनस a² माइनस बी स्क्वायर इज इक्वल टू जीरो। तो इसमें ये कट होकर b² m² इक्वल टू ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा आप देख के बताइए। एक तो हमको वी शुड नो व्हाट नीड्स टू बी अप्लाइड एंड व्हाट वी नीड टू डू मोर इज क्विकनेस, मतलब उस चीज को हम जितना जल्दी कर सकते हैं हम एक्चुअली हमने आपके लिए किया है, नहीं तो ए स्क्वायर एम स्क्वायर कट हो जाता है करके पहले से ही पता हो जाता है, उसको बार बार लिखते नहीं है। जो कट होने वाला है उसको बार बार लिखते ही नहीं है, टाइम वेस्ट है वो। जो जो चीजें आपको टाइम वेस्ट लगते हैं उसको करना है और टाइम वेस्ट वाले काम बिल्कुल नहीं करने का है हमको। वी नीड टू डू थिंग्स एज क्विकली एज पॉसिबल। इसके लिए हमारे पास टाइम है 2 साल। इस 2 साल में हम कम से कम 1 साल में 1 साल से पहले ही ऐसा क्षमता हासिल करना है ताकि चीजें जल्दी जल्दी हो जाए। उसके लिए हमको लर्निंग मेथोडोलॉजी पे ध्यान देना है, प्रैक्टिस पे ध्यान देना है। ओके, सो इट्स ऑलमोस्ट 1 मिनट टाइम। ये अभी आपको एक रिलेशन बिटवीन रूट्स एंड कोएफिशिएंट तो आप जानते हैं, हम आपको ये क्वेश्चंस देने वाले हैं आगे जाकर। ठीक है, ये भी आपने पढ़ा है। तो रूट्स मतलब इक्वेशन कैसे लिखते हैं, रूट्स देता है तो क्वेश्चन कैसे लिखते हैं। दीज आर द टू थिंग्स यू ऑलरेडी लर्न इन योर क्लास।